नमस्ते, सत श्री अकाल, कसकाय, कैमो नाचो और कैसे हैं आप सब लोग। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। और आज मैं आ गई हूँ एक रिक्वेस्टेड वीडियो के साथ। तो रिक्वेस्टेड वीडियो, आई थिंक यू गॉट एन आइडिया कि रिक्वेस्ट जब भी आते हैं मुझे स्नीजिंग चैलेंज के आते हैं, तो ज़रूर देखिएगा वीडियो को एंड तक और एंटरटेनमेंट से भरपूर है। अजी मैं एक बात आपको आज नई वाली बात बताती जी। आपको वो बात शायद मालूम भी होगी लेकिन आप सब भूल चुके हैं। एक बहुत सीक्रेट बात है मेरे पास। वो लाइक शेयर सब्सक्राइब है ना, वो तो बिल्कुल फ्री है जी। तो ज़रूर ज़रूर करना। क्यों छोड़ते हो जी फ्री की चीज़? लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, फ्री की चीज़ नहीं छोड़ना बिल्कुल भी। तो ये 3 ज़रूर ज़रूर करो। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। तो बहुत बार रिक्वेस्ट आ चुके हैं ऑलरेडी स्नीजिंग चैलेंज के और मैंने किए भी हैं बहुत सारे। और आज का वीडियो भी रिक्वेस्टेड वीडियो है। तो स्नीजिंग चैलेंज है लेकिन उसमें भी थोड़ा ट्विस्ट है। मतलब वही नोज ब्लोइंग इन वॉश बेसिन, यही वाला है ट्विस्ट। तो बने रहिए और छींका गिन के जाना कितने छींका मारे मैंने। गिनेंगे नहीं तो मैं कैसे जीतूंगी, कैसे आप मेरे को अवार्ड दोगे। तो ज़रूर ज़रूर गिनना जी, लास्ट तक देख के जाना मैं जीती या हारी। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा आपका माइंड को ड्रिल ना करते हुए मेरी बातों से स्नीजिंग चैलेंज शुरू करते हैं। तो आज का स्नीजिंग चैलेंज भी है ब्लैक पेपर से करूंगी मैं, क्योंकि इसी से इतनी ज़्यादा छींक आती है। और मैं जब भी मैंने छींक मारी है ना तो रेड चिली तो नाकाम रही, लेकिन ये ब्लैक पेपर बिल्कुल हिट रहा। तो ब्लैक पेपर की छींक मारने जा रही हूँ। तो चलिए इसमें डाल लेते हैं और देखते हैं मैं किस तरह से छींकती हूँ और कितनी छींकें मुझे आती हैं। तो ज़रूर ज़रूर काउंट कीजिएगा और कहीं भी जाना नहीं। तो मैं इसको पहले शेक करती हूँ। शेक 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 शेक। अब जब इसको खोलूंगी ना तो 1 2 3। चलो, ये रहा फ्रेंड्स ब्लैक पेपर पाउडर। इससे तो मुझे लग रहा है कि अभी फटाफट से छींकें आ जाएंगी। तो बने रहिए चैनल में, फर्स्ट छींक से लास्ट छींक तक आप मुझे बताना लास्ट में कमेंट बॉक्स में। तो शायद से इस तरह से जो नाकामयाब रह रही हूँ मैं, तो लेती हूँ एक कॉटन क्लॉथ और फिर लगाएंगे पेपर पाउडर में और फिर मारेंगे छींक और अपनी नोज को ब्लो करेंगे। इसको मैं इसमें डिप करूंगी और फिर कोशिश करेंगे छींकने की। देखिए कितना सारा डिप किया है। 1 2 3 गो। पहले ही अटेम्प्ट में छींक ली। खांसी आ रही है, छींक तो बाद में आती है। छींक तो बाद में आती है, पहले मुझे रोना आ जाता है। इंतजार कर रही हूँ मेरी नोज ब्लोइंग होने की। आई डोंट नो ये कब शुरू होगा। अब तो छींक तो मुझे आ गई है, शायद से 4 या 5। गिनते रहिए फ्रेंड्स।
can see my eyes, friends. और नोजी आने ही वाली है। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर मुझे बताना कि मैं ये चैलेंज जीती या हारी, और मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना कि मैंने कितनी चीखें मारी। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल के साथ बने रहें। तो मिलते हैं कल। शब्बा खैर, बाय बाय। फ्रेंड्स, एक और रिक्वेस्ट थी कि ये वीडियो आप बच्चों के साथ बिल्कुल ना देखें। ये सिर्फ आपके एंटरटेनमेंट के लिए है, दूसरा कुछ नहीं। ये बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो था, इसलिए मैंने किया। सो डोंट वॉच दिस एपिसोड विथ योर किड्स। और अगर आपको ये सूट नहीं होता, सो डोंट रिपीट इट। बाय बाय।